अस्सलामुअलैकुम, आई एम आरफा। वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज मैं आपको साउंड्स ऑफ लेटर पढ़ाने जा रही हूँ या सिखाने जा रही हूँ। आज की ये वीडियो पेरेंट्स के लिए है। आप ये वीडियो बच्चों को नहीं दिखाइएगा, ये पेरेंट्स के लिए वीडियो बनाई है मैंने। और इस वीडियो में मैं आपको इंग्लिश लेटर के साउंड डेमोस्ट्रेट करके दिखाऊंगी कि इंग्लिश लेटर की साउंड कैसे बोली जाती है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सबसे पहले फ्लैश कार्ड्स बनवाने हैं। ये मैंने बना लिए, इनको आप घर में भी बना सकते हैं। वाइट कार्ड शीट आती है, उससे आप घर में इजीली बना सकते हैं। सो ये मैंने जो है स्टेशनरी से बनवाए हैं। सो स्टेशनरी में फ़ोटो कॉपी की जो शॉप होती है वहाँ से मैंने इसको बनवाए हैं, तो बहुत इजीली ये बन गए हैं। और ये बिल्कुल रिलायबल हैं, इजी टू यूज़ हैं, इजी टू कैरी हैं। और ये जो है मैंने फ्रंट पे जो है मैंने स्मॉल लेटर और बैक पे मैंने कैपिटल लेटर बनाया है। सो आपको जो है ब्लैक एंड वाइट या वाइट एंड रेड, दो कॉम्बिनेशन बेस्ट कॉम्बिनेशन इज़ द बेस्ट कॉम्बिनेशन टू ग्रैब योर चाइल्ड अटेंशन। सो अगर आप वाइट और ब्लैक लेंगे या रेड और वाइट लेंगे, दोनों बेस्ट कॉम्बिनेशन है, तो इससे बच्चा जो है उस बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होता है और वो जो है बहुत ईजीली और आसानी से इसको रीड कर लेगा और पढ़ लेगा और समझ लेगा। फ्लैश कार्ड बनवाने का मकसद ये है कि बच्चों को आप इजीली कहीं पे भी सुबह मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट में, अगर आपके बच्चा छोटा है फॉर एग्जांपल 2 से लेके 3 तक की एज में है, तो आप उसको इजीली ये दे के और करवा सकते हैं, ख़राब भी नहीं होंगे। सो पहले हम लेटर A to Z तक साउंड डेमोस्ट्रेट करेंगे, देन मैं आपको वॉवल्स की साउंड जो है वो बताऊंगी कि किस तरह से होती है, क्योंकि A और I में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है पेरेंट्स को और E में भी। सो वन ऑफ माई फ्रेंड रिक्वेस्टिंग मी to make this video on letters of sound. So let's start our video. A B B K K T T I I G G E E J J K K O Qua S S T T A V V V X Y Y Z Z। अब हम वॉवल्स को पढ़ लेते हैं। वी हैव 5 वॉवल्स और रेस्ट ऑफ देम आर कॉन्सोनेंट लेटर्स। सो वी हैव 5 वॉवल्स। तो सबसे पहले हमारे पास ए है, तो ए का हम किस तरह से साउंड पढ़ेंगे। ए ए इ इ ए इ ए इ। ए की जो साउंड है वो लंबी बोली जाती है और ई की साउंड जो है वो शॉर्ट बोली जाती है। ए ए इ इ इ इ ओ ओ आ आ ओ ओ आ आ। ओ की जो साउंड है वो ओ नहीं बोला जाता, उसको जो है आ बोला जाता है। आ थोड़ा सा आप मुंह खोल के बोलेंगे आ। और यू की जो साउंड है वो आ है। आ आ। आई और ए की साउंड जो है, ए की हमारी साउंड है, ए की साउंड जो है वो लंबी बोली जाती है। ए ए ए ए ए सो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपका कोई क्वेश्चंस है तो आप मुझे कमेंट में जो है वो लिख के पूछ सकते हैं।
आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।